हेलो गाइस, तो हिमांशु भाई यार जंगली कबूतर का बच्चा ले आया, पता नहीं कहाँ से ले आया। चलो चल के देखते हैं। अरे हिमांशु भाई, हाँ भाई। यार कौन सा बच्चा ले आया तुम जंगली कबूतर का? हाँ यार, मैं टहलने जाना था यार, मुझे सड़क पर मिला था यार ये। चलो यार शौक करा दो उस बच्चे का। यार मैं बिल्कुल शौक नहीं कराऊंगा यार। क्यों नहीं कराओगे? यार उसको नजर लग जाएगी यार। यार नहीं लगेगी नजर यार, शौक करा दो यार फटाफट। भाई ये लाइक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे, जब नहीं लगेगी नजर जब दिखाऊंगा मैं। चलो भाई वीडियो को लाइक कर देना भाई, चैनल सब्सक्राइब कर देना। हिमांशु भाई शौक कराएंगे जो भाई इनको बच्चा मिला है पड़ा। ठीक है भाई, देखो दिखाते हैं। देखो ये देख सकते हो भाई बच्चा, जंगली कबूतर का बच्चा मिला। देखो मुझे टहलने कितना गया था। शानदार बच्चा मिला है हिमांशु भाई को। वीडियो को लाइक करके भाई चैनल सब्सक्राइब कर लेना।